लिसन बेटा, जब तू वापस आया तो एक फोर्स, एक क्लैरिटी के साथ तुम्हें सब कुछ समझा। ये अलग बात है, मुझे ना तब तेरे तरीके पसंद थे ना आज पसंद है। तो अभी अभी ठीक हुआ है बेटा, ये काम करने के लिए लोग हैं। माफ कर दे बेटा। सजा मैं देता हूं दादाजी, माफी आप दे देना।